बच्चे को सांस लेने में कोई दिक्कत आ रही हो। सामान्य बच्चे जब सांस लेते हैं, ये बहुत सामान्य सांस लेते हैं और अपने को अक्सर दिखाई नहीं देता है। उनका सांस का लेने का पैटर्न, तरीका रेगुलर होता है, वो नियमित होता है। जबकि जब शीर्ष बच्चा हो जाएगा तो उसकी सांस लेने की गति बढ़ जाती है। सामान्य बच्चा 50-60 बार सांस ले सकता है, लेकिन जैसे निमोनिया या सांस की प्रॉब्लम या उसके किसी गले में रुकावट आ रही हो तो उसकी सांस लेने की गति प्रति मिनट 60 से ज़्यादा हो जाती है। जब वो सांस लेगा तो उसको जोर लगाना पड़ रहा है। सांस लेते टाइम जोर लगाएगा तो उसके नाक के नथुने ये फूलते हैं और नाक की फूलना और सांस लेते टाइम उसकी सांस की नलियों में से आवाज़ आना, सांस लेते टाइम उसकी सांस के जो अपन हंसली कहते हैं इसके ऊपर खड्डे पड़ना, सांस लेते टाइम उसकी पसलियों के अंदर खड्डे पड़ना, ये लक्षण अपने को बताएंगे कि ये सामान्य सांस प्रक्रिया नहीं है। ये निमोनिया के लक्षण हो सकते हैं, गले में सूजन के लक्षण हो सकते हैं और सेप्टिसिमिया के लक्षण हो सकते हैं। तो सांस लेते टाइम तरह तरह की आवाज़ें आ रही हो, सीटी की आवाज़ आ रही हो या उसका नाक बंद हो रहा हो, अपने को तुरंत डॉक्टर को चेक कराना चाहिए।